मंगलवार के दिन हर महिला को यह 2 बातों का अवश्य ध्यान रखना चाहिए, नहीं तो हनुमान जी हो जाएंगे क्रोधित। अगर आप मंगलवार के दिन यह 2 गलतियां करती हैं तो आपको अपने जीवन में परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आइए जानते हैं मंगलवार के दिन महिलाओं को कौन कौन सी यह 2 गलतियां नहीं करनी चाहिए। इससे पहले जितने भी हनुमान जी के भक्त हैं वे वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखें। नंबर 1, महिलाओं को हनुमान जी के पैर नहीं छूने चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि भगवान हनुमान दुनिया की हर महिला को अपनी मां के रूप में मानते हैं। नंबर 2, महिलाओं को कभी भी हनुमान जी को सिंदूर नहीं चढ़ाना चाहिए। इससे हनुमान जी क्रोधित